जी, आज हमारे पास स्पार्क्स न्यू 7 अल्ट्रा है जिसकी एलसीडी भी ब्रेक है और साथ में इसकी जो बैक ग्लास है वो भी ब्रेक है। तो आज हम इसकी बैक ग्लास और एलसीडी दोनों रिप्लेस करेंगे। ठीक है, ये हमारे पास न्यू एलसीडी पैनल अवेलेबल है। इसकी क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। ये हमारे पास ओरिजिनल बैक ग्लास अवेलेबल है। अभी इसकी क्वालिटी आप चेक करेंगे, गुड क्वालिटी है। ठीक है, ओरिजिनल क्वालिटी है। ये रिपेयरिंग के बाद फ़ोन रेडी टू यूज़ है। किसी भी किस्म की मोबाइल रिपेयरिंग करवाने के लिए आप ग्रेस मोबाइल लैब फैसलाबाद विजिट कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।